तो दोस्तों मैं आज लाया हूँ और जो अमेज़न में मिलता है, ये अमेज़न में मिलता है ये। और 549 रुपीज़ चार्ज किया, डिलीवर चार्ज सबसे मिला के। तो आज मैं इसका दिखाता हूँ। ज़्यादातर लोगों का ये डाउट है कि ये कैसे साउंड आता है। ये बहुत एक्सपेंसिव, बहुत ज़्यादा रेट का है। तो मैं भी खरीद लिया कि मुझे यूट्यूब में ये वाला वीडियो एक भी बहुत ढूंढा, लेकिन इसका कुछ भी नहीं मिला। इसलिए मैं इसका खुद मैं एक वीडियो बनाना सोचा। सो आज मैं बनाने वाला हूँ आपसे एक वीडियो। तो पहले इसको स्क्रू को ओपन कर लेते हैं। स्क्रू को पहले ओपन करते हैं। थोड़ा देर रुकिए दोस्तों। ये वाला वीडियो उन लोगों को है जो ऑर्डर करना चाहते हैं, लेकिन वो कैसे साउंड है ना, वो पता नहीं चलता। मुझे भी पता नहीं था, इसलिए तो मैं वीडियो बना के आपको सहायता हो सकती है। तो मैं इसके साथ डाल रहा हूँ 3 बैटरी, स्मॉल वन। ये बैटरी चाहिए 1 मिनट। तो दोस्तों अभी मैं इसका बैटरी डालने वाला हूँ। तो मैं इसका बैटरी डाल दिया। अभी मैं इसके ऊपर कवर डाल लेता हूँ। तो मैं यहाँ कवर डाल दिया और इसका साउंड कैसे आते हैं देखते हैं। उसका बहुत बढ़िया साउंड आ रहा है। इसका जो साउंड है बहुत ज़ोर से आ रहा है। तो आप देख सकते हैं साउंड। रेडी। तो ये रहा आज का वीडियो। अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।